आज की वीडियो बहुत ज्यादा स्पेशल होने वाली है, क्योंकि आज की वीडियो में हम आपके साथ इंफॉर्मेशन शेयर करेंगे डेयरी फार्म के बिजनेस के बारे में कि किस तरह ये पूरा डेयरी फार्म का जो बिजनेस है किस तरह वर्क करता है, या किस तरह इससे आप लोग आमदन हासिल कर सकते हैं, या इसके ऊपर कितने खर्चा आता है, या इसके ऊपर आप लोगों को कितनी मेहनत करनी पड़ती है। ये जितनी भी इंफॉर्मेशन है, ये जितना भी ये पूरा प्रोसेस है, ये आप लोगों के सामने शेयर करेंगे, ताकि आप लोग अगर डेयरी फार्म का बिजनेस स्टार्ट करना चाहते हैं तो इसके बारे में आप लोगों के पास मुकम्मल इंफॉर्मेशन हो और आप लोग अच्छे तरीके से इस बिजनेस को स्टार्ट कर सकें। जब आप में से कोई आदमी दूध और गोश्त हासिल करता है और उस दूध और गोश्त को वो किसी दूसरे आदमी को फरोख्त करता है, तो इस बिजनेस को आप लोग डेयरी फार्मिंग का जो बिजनेस है वो आप कह सकते हैं। यहाँ पे ये बात बिल्कुल वाज़ेह है कि दूध और गोश्त फरोख्त करना ही असल जो डेयरी फार्मिंग है उसका मुहर्रक है। यानी कि अगर आप लोग दूध और गोश्त उसको फरोख्त करते हैं या सेल करते हैं, तो इसी चीज को आप लोग डेयरी फार्मिंग का जो असल मुहर्रक है उसको कह सकते हैं, जिससे लोगों का रोजगार जो बढ़ता है, यानी कि लोगों को इसके अंदर रोजगार के जो मौके हैं वो मिलते हैं। ठीक है, अगर आप लोग दूध और गोश्त जो है इसको सिर्फ आप लोग अपने जाती इस्तेमाल के लिए यूज करेंगे, तो इससे रोजगार के जो मौके हैं वो नहीं बढ़ेंगे। तो इसको आप लोग डेयरी फार्मिंग का जो बिजनेस है वो आप लोग नहीं कह सकते, इसलिए कि जरूरी ये है इस चीज के अंदर के दूध हो या इसके अलावा गोश्त हो, ये आप लोग जब मार्केट के अंदर जाके बाजार के अंदर जाके फरोख्त करेंगे, ठीक है, और इन्हीं पैसों से आप लोग जनाब जानवरों के लिए बेहतरीन खुराक मुहैया करेंगे या उनके लिए अच्छी सहूलियात फराहम करेंगे। तो इसी चीज को अगर आप लोग इजी लफ्जों में कहेंगे तो इसको आप लोग डेयरी फार्मिंग का जो बिजनेस है वो कह सकते हैं। डेयरी फार्मिंग का बिजनेस किस लिए जरूरी है, क्या बेनिफिट हासिल होता है, उसके बारे में मुकम्मल डिस्कशन करते हैं। उसके बाद आप लोगों को मुकम्मल सिनेरियो समझाएंगे किस तरह आप लोग ये बिजनेस कर सकते हैं। तो डेयरी फार्मिंग का बिजनेस करने से क्या होता है कि एक तो ये कि आप जिस इलाके के अंदर भी रहते हैं, ठीक है, उसके अंदर लोगों को बाइज्जत रोजगार जो है वो मिल जाता है, क्योंकि इसके अंदर आप लोगों ने लाजम किसी ना किसी आदमी को एज ए वर्कर काम करने के लिए रखना ही रखना है। तो ठीक है, तो उसके अंदर जितना भी आप लोग इस प्रोजेक्ट को बड़ा बनाएंगे, ठीक है, तो उतने ज्यादा आप लोगों को इसके अंदर मुलाजिम जो है वो रखने पड़ेंगे। तो इससे आप लोग कह सकते हैं कि आपके अपने इलाके के अंदर लोगों को अच्छा रोजगार जो है वो मिल सकता है। और दूसरी चीज इसके अंदर जो आती है, ठीक है, कि आप लोग दूसरे लोगों के लिए हलाल खुराक का जो है वो बंदोबस्त करते हैं। ठीक है, अगर आप लोग दूध सेल करते हैं या आप लोग गोश्त सेल करते हैं किसी जानवर का, तो आप लोग हलाल तरीके से लोगों को यानी कि खुराक मुहैया कर रहे हैं। ठीक है, लेकिन आप लोग अपना पैसा ले रहे हैं, लेकिन आप लोग एक हलाल तरीके से लोगों को खुराक जो है वो मुहैया कर रहे हैं। और तीसरे नंबर पे ये आ जाता है कि आप लोग जानवरों के लिए अगर अच्छी खुराक मुहैया करते हैं, उनके लिए अच्छा पानी मुहैया करते हैं, उनकी अफजाइशी नस्ल जो है उसको बढ़ाते हैं, तो इससे आप लोग कह सकते हैं कि जानवरों की खिदमत का आप लोगों को जनाब मौका जो है वो भी मिलता है। आपके एक डेयरी फार्म बनाने से 5 से 10 घरानों को रोजगार का मौका मिल जाता है, यानी कि 5 से 10 घर आप लोगों के इस डेयरी फार्म बनाने से चल जाते हैं, यानी कि उन लोगों को रोजगार मुहैया आएगा और वो आप लोगों से जनाब सैलरी वगैरह लेके तो उनके घर का सर्कट जो है वो अच्छा चल सकता है। इसके अलावा डेयरी फार्म बिजनेस का ये फायदा है कि डेली की बुनियाद के ऊपर आप लोगों को नकद जो पैसे हैं वो मिलते हैं, यानी कि अगर आप लोग मीट सेल करते हैं, गोश्त सेल करते हैं, या इसके अलावा आप लोग दूध सेल करते हैं, तो आप लोगों को डेली की बुनियाद के ऊपर, ठीक है, इसके अंदर से जो पैसे हैं वो मिलते हैं। इसके अलावा आप लोग जनाब सालाना हिसाब अगर लगाएं तो आपके जितने भी जानवर होंगे उनकी ऑटोमेटिक जो तादाद है वो बढ़ती जाएगी, यानी कि वो अफजाइश नस्ल करेंगे तो उसकी तादाद ऑटोमेटिक बढ़ती जाएगी। और मेन मकसद ये या इसका मेन फायदा ये होगा कि आप लोगों का जो पैसा है वो बढ़ता जाएगा, यानी कि आपका पैसा जो है वो डबल 3 गुना 4 गुना वो आहिस्ता आहिस्ता हर साल के अंदर होता जाएगा। इसके अलावा आप लोग उन जानवरों से जो आप लोग गोबर हासिल करते हैं, ठीक है, उसकी मदद से आप लोग अपनी जो जमीन है उसको गोबर को आप लोग सेल भी कर सकते हैं, या इसके अलावा उस गोबर के जरिए आप लोग अपनी जमीन जो है उसको जरखेज कर सकते हैं। और सातवां बड़ा फायदा इसके अंदर ये आपको मिल सकता है कि जब ईद उल अज़हा आती है, ठीक है, बड़ी ईद आती है, तो उसके ऊपर आप लोग इनको जानवरों को बआसानी आप लोग इसको सेल कर सकते हैं, ठीक है, और इनको बआसानी फरोख्त कर सकते हैं, और इससे भी आप लोग फायदा जो है हासिल कर सकते हैं। डेयरी फार्मिंग बिजनेस का सबसे बड़ा फायदा जो है वो ये है कि 5 साल के बाद आप लोगों ने जितना भी सरमाया इस बिजनेस के ऊपर लगाया होता है वो आप लोगों को रिटर्न वापस आ जाता है, यानी कि 5 साल के अंदर आप लोगों ने जितना सरमाया इस फील्ड के अंदर, इस डेयरी फार्मिंग बिजनेस के अंदर लगाया होता है वो आप लोगों को वापस मिल जाता है। उसके बाद आप लोग
जितना भी ये काम करेंगे वो आप लोगों का सिर्फ और सिर्फ बेनिफिट होगा, उसके अंदर आप लोगों का अपना 1 रुपया भी नहीं लगा होगा। तो यानी कि 5 साल के अंदर आप लोग जितना भी बेनिफिट है, आप लोगों का जितना भी सरमाया वो आप लोग इसके अंदर से वापस निकाल सकते हैं। अब ये सवाल पैदा होता है कि दूसरे कामों की निस्बत डेयरी फार्मिंग का बिजनेस ही किस लिए करना चाहिए। तो इसका सिंपल सा आंसर आप लोगों को सामने रखता हूं ताकि आप लोगों को समझने में आसानी हो। डेयरी फार्मिंग में आप लोगों को 365 दिन के बाद एक बछड़ा या एक बछड़ी आप लोग को एक्स्ट्रा मिल जाती है, यानी कि 18 माह के बाद यही जानवर दोबारा अपनी अफजाइश नस्ल जो है वो कर सकता है। ठीक है, इस दौरान जब उसकी माँ दोबारा उम्मीद से होती है तो जो उसकी बछड़ी होती है वो भी बच्चा देने के लिए बिल्कुल तैयार हो जाती है। यानी कि 3 सालों के बाद आपके पास पहली गाय के 3 बछड़े, पहली बछड़ी की 1 बछड़ा या 1 बछड़ी आपको मिल जाती है, और दूसरी बछड़ी जो होती है वो भी उम्मीद से हो जाती है, और जो तीसरी बछड़ी होती है वो भी आपकी 1 साल की हो जाती है। अगर बछड़े होंगे तो बड़ी ईद पर आप लोग उन बछड़ों को सेल करके, ठीक है, उससे आप लोग पैसा जो है वो हासिल कर सकते हैं। ठीक है, अगर वही बछड़ियां होंगी तो ठीक है आप लोग उनका दूध सेल कर सकते हैं। ठीक है, और आप लोग उनको अफजाइश नस्ल के लिए इस्तेमाल कर सकते हैं, और इसके अंदर आप लोगों का मुनाफा ही मुनाफा है। इसलिए जनाब डेयरी फार्मिंग का जो बिजनेस है वो दूसरे तमाम बिजनेस से अच्छा बिजनेस है, क्योंकि 3 साल के अंदर आप लोग के पास इतने जानवर हो जाते हैं सिर्फ एक जानवर से कि आप लोगों को किसी और बिजनेस के अंदर इतना ज्यादा प्रॉफिट जो है वो नहीं मिल सकता है। तो इसलिए लोग जो है वो डेयरी फार्मिंग का बिजनेस जो है वो करना ज्यादा मुनासिब समझते हैं बनिस्बत दूसरे बिजनेस से। डेयरी फार्म कैसे शुरू किया जाए, यानी कि डेयरी फार्म का बिजनेस जो है वो किस तरह स्टार्ट किया जाए। सबसे पहले आपके लिए जमीन और पैसों का तयन करना बहुत ज्यादा जरूरी है कि आप लोगों के पास जमीन कितनी है और आप लोगों के पास पैसा कितना है। अगर आपके पास 1 एकड़ जमीन है तो आप उसके अंदर से 5 बड़े जानवरों का जो चारा है वो आप लोग आसानी से पूरा कर सकते हैं। दूसरे नंबर पे आ जाता है इमारत का बंदोबस्त करना। जमीन आपकी होगी, अब आप लोगों ने इमारत का बंदोबस्त करना है। ठीक है, कि किस तरह आप लोगों ने जानवरों के शेड वगैरह जो है वो बनाने हैं। तो एक जानवर के लिए 20 से 30 हजार रुपए तक का खर्चा आ जाता है सिर्फ और सिर्फ शेड बनाने के ऊपर। शेड की लागत आप लोगों की 20 से 30 हजार रुपए तक आ सकती है सिर्फ और सिर्फ एक जानवर के लिए। यानी आपके पास अगर 50 जानवर है तो 7,50,000 से लेके अराउंड 14 लाख रुपए तक आप लोगों की सिर्फ और सिर्फ शेड के ऊपर लागत जो है वो आ जाती है। जबकि 4 दीवारी या गोदाम या इसके अंदर लेबर के लिए कमरों का बंदोबस्त ये एक अलग खर्चा है। ये आप लोगों की अपनी डिमांड के ऊपर है या आप लोगों की अपनी जेब के ऊपर है कि आप लोग इसको कितना कर सकते हैं। तो सिर्फ इमारत के ऊपर आप लोगों का इतना खर्चा जो है वो शेड बनाने के ऊपर सिर्फ आ सकता है एक जानवर के लिए जनाब 20 से लेके 30 हजार रुपए तक। इसके बाद आता है जनाब जानवरों की खरीद, यानी कि आप लोगों ने कौन से जानवर जो है वो बाय करने हैं। तो दूध वाले जानवरों की खरीदारी तो मार्केट और वक्त के ऊपर डिपेंड करता है कि मार्केट के अंदर इस वक्त क्या रेट चल रहा है जानवरों का। लेकिन अगर आप लोग एक एवरेज लगाएंगे तो 10,000 से लेकर 1,20,000 तक आप लोगों को जनाब जानवर जो है वो मिल सकता है। एक बात को ज़हन में रख लें कि फी लीटर दूध के हिसाब से आप लोगों ने जनाब जानवर को बाय करना है। ठीक है, फी लीटर दूध के हिसाब से उस जानवर की जनाब कीमत जो है वो उसको ज्यादा नहीं होना चाहिए, यानी कि फी लीटर दूध के हिसाब से उस जानवर को महंगा नहीं होना चाहिए। जब आप लोगों ने डेयरी फार्म के बिजनेस के लिए जानवरों को बाय करना है तो आप लोगों ने चंद चीजों का बेहद ख्याल रखना है। अमूमन देखा गया है कि जो नए लोग होते हैं जब वो जानवर खरीदने के लिए जाते हैं तो वो मोटे और चमकदार जो जानवर है उनकी तरफ ज्यादा अपनी रगबत रखते हैं, यानी कि उनको खरीदने की कोशिश करते हैं जो जानवर ज्यादा मोटे या ज्यादा चमकदार उन लोग को नजर आते हैं। तो ऐसे लोग ये भूल जाते हैं कि उन लोगों ने गोश्त को सेल नहीं करना, बल्कि डेयरी फार्म के बिजनेस के लिए उन लोगों ने सेल करना है दूध को। तो इसलिए ये जरूरी है कि ज्यादा दूध देने वाले जो जानवर है उनको बाय किया जाए। तो ज्यादा दूध देने वाले जो जानवर है उनकी कुछ निशानियां जो आप लोगों के सामने मैं शेयर कर देता हूं। जो दूध देने वाला जानवर होगा वो जिस्मानी तौर पर थोड़ा कमजोर होगा, यानी कि वो ज्यादा मोटा नहीं होगा बल्कि वो जिस्मानी तौर पर थोड़ा कमजोर होगा। उसकी दुम और चमड़ा जो होगा वो थोड़ा सा पतला होगा। ठीक है, उसकी जो दुम होगी और उसका जो चमड़ा होगा वो आप लोगों को पतली नजर आएगी, और उसका जो पेट है वो जिस्म के साथ थोड़ा चिपटा हुआ होगा, यानी कि उसका जो पेट होगा वो जिस्म के साथ लगा हुआ होगा, यानी कि पेट जो है वो जिस्म के साथ थोड़ा चिमटा हुआ होगा। बड़े पेट वाली गाय या बड़े पेट वाली जो भैंस होती है वो ज्यादा खुराक खाती है लेकिन वो दूध जो है वो कम देती है। जो ज्यादा दूध देते हैं उनका जो हवाना होता है, यानी कि जो उसका दूध होता है वो बहुत ज्यादा बड़ा होता है और बहुत ज्यादा मजबूत होता है।
जानवरों के चारों थन जो होते हैं वो एक साइज और एक लेवल के होते हैं और उनसे दूध निकालो तो फौरन दूध जो है वो निकल आता है। ये जनाब उन जानवरों की खासियत आप लोगों के सामने बयान की जा रही है जो ज्यादा दूध देते हैं। यानी कि हम लोगों ने डेयरी फार्म का अगर बिजनेस स्टार्ट करना है तो आप लोगों ने ज्यादा दूध देने वाले जानवर है उनको लेना है, ठीक है, उनको बाय करना है। तो इन चीजों का आप लोगों ने खास तौर पर ख्याल रखना है। एक बात ज़हन-नशीन करें, कामयाब डेयरी फार्म हमेशा आसान इंतजामी अमूर की सर अंजामी पे सोचता है। जो लोग मजदूर के लिए मुश्किल पैदा करते हैं उनका काम कभी भी नहीं चलता। तो इसलिए अपनी मुकम्मल कोशिश करें मजदूर के लिए आसानी पैदा करें। मजदूर को हमेशा वक्त पे खाना और वक्त पर तनख्वाह जो है वो फराहम करें तो आप देखेंगे कि जनाब मजदूर खुश होगा और आपका काम वो बहुत अच्छी और ध्यानदारी से सर अंजाम देगा। जानवरों को आमतौर पर सब्ज चारा दिया जाता है, लेकिन याद रखें कि आम जानवरों और डेयरी फार्म के जानवरों में फर्क होता है। डेयरी फार्म के जानवरों से 305 दिनों में औसत 15 किलो के हिसाब से दूध हम लोग हासिल करते हैं और 365 दिनों के अंदर अंदर उससे दूसरा बच्चा भी हासिल किया जाता है। ये सिर्फ सब्ज चारे से नामुमकिन है। इसलिए डेयरी फार्म के जो जानवर हैं उनकी खुराक भी थोड़ी सी स्पेशल होती है। डेयरी फार्म के जानवर को 24 घंटे के अंदर अंदर आप लोगों ने 35 किलो सब्ज चारा आप लोगों ने डालना है। इसके अलावा आप लोगों ने 1 किलो तूड़ी या 1 किलो भूसा जो आप लोगों ने वो इसको देना है और इसके अलावा आप लोगों ने 5 से 7 किलो विंडा आप लोगों ने वो भी इसको लाजम देना है। इसके अलावा आप लोगों ने 50 ग्राम मीठा सोडा और 20 ग्राम खमीर जो है ये भी आप लोगों ने लाजम इस जानवर को देना है ताकि उसकी नशोनुमा अच्छी हो सके और वो आप लोगों को अच्छा जो दूध है वो प्रोवाइड कर सके और उससे आप लोगों ने जो बच्चे हासिल करने हैं वो भी उसकी सेहत भी अच्छी हो। तो इसलिए आप लोगों ने डेयरी फार्म के जो जानवर है उनको ये खुराक आप लोगों ने लाजम देनी ही देनी है। जदीद डेयरी फार्मिंग में तर्ज तामीर बहुत अहमियत रखता है। जानवर के शेड में अगर फर्क हो तो बहुत सारे मिसाल जन्म ले सकते हैं। मेरे तजर्बे के मुताबिक तर्ज तामीर के बाद जानवरों की खुराक का इंतजाम किसी डेयरी फार्म के कामयाब और नाकाम बनाने में बहुत अहम किरदार अदा करता है। यूं तो तर्ज तामीर के बेशुमार डिजाइन है मगर कामयाब तरीन डिजाइन जो है वो इस वक्त आप लोग अपनी स्क्रीन के ऊपर देख सकते हैं। याद रखें जिस फार्म में रोजाना चारे की कटाई के लिए मजदूर चाहिए, यानी कि अगर चारा काटने के लिए उसको मजदूर चाहिए तो उसके लेबर के मसाइल बहुत ज्यादा होते हैं। इस वजह से जरूरी है कि अपनी जमीन पर मकई फसल लगाकर इस मसले का आप लोग हल निकालें। मकई बीज का दूसरा फायदा यह है कि मकई की उतरा फी जानवर 35 किलो जबकि दूध जो है वो औसतन 12 किलो, जबकि मकई के बीज फी जानवर 25 किलो जबकि दूध औसतन 15 किलो से ज्यादा आप लोग हासिल कर सकते हैं। मकई के कुतरे से आप लोग ये फायदा जो है वो हासिल कर सकते हैं। दूध की मिकदार को बरकरार रखने के लिए आप लोगों ने क्या करना है, ये एक बहुत बड़ा मसला है डेयरी फार्म का। तो इसके लिए आप लोगों ने क्या करना है, 50 जानवर जो आप लोग यकमुश्त खरीदना चाहते हैं उनको यकमुश्त ना खरीदें बल्कि उन जानवरों को आप लोग वक्फा से खरीदें। उनके अंदर आप लोग 1 महीना या 30 दिन या आप लोग कह सकते हैं कि 40 दिन का वक्फा जो है वो रख सकते हैं। इस वजह से जब 6 महीने के बाद आपके पास 50 जानवर होंगे तो उसमें 25 जानवर वापस दोबारा गब्बर भी होंगे और अगले 6 महीने के बाद जब आपके पास बाकी 25 जानवर गब्बर हो जाएंगे तो इस वक्त आपके 12 जानवर दोबारा बच्चे देने वाले हो जाएंगे। तो आपका जो सर्कल जो है वो ये चलता रहेगा। एक बात और ज़हन नशीन कर रहे हैं कि डेयरी फार्म के अंदर आला नस्ल का नर जानवर जो है वो होना बेहद जरूरी है। 3 महीने के बाद सब जानवरों का आप लोगों ने बरोसीला का टेस्ट जरूरी करवाना है। जिस जानवर के अंदर आप लोगों को ये मर्ज नजर आए उसको आप लोगों को फार्म से लाजम निकालना होगा।